भगवान श्री सत्य साई बाबा नमः प्रणाम्स एट द लोटस फीट ऑफ भगवान स्वामी आपके श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। बहुत सौभाग्य की बात है, इट्स रियली वेरी फॉर्चुनेट टू बी सिंगिंग द ग्लोरीज ऑफ भगवान यू नो वंस अगेन। और सत्संग जो होता है इट्स ओनली ऑलवेज बाय द ग्रेस ऑफ भगवान, स्वामी की वजह से ही, भगवान की वजह से ही, बाय गॉड्स ग्रेस वी हैव द प्रिविलेज टू हैव ए सत्संग। और ये श्वेता उपनिषद में पहला श्लोक में भी ये लिखा हुआ है, सत्संग भगवान की कृपा से ही होता है, बिकॉज सत्संग में अपनी बात नहीं होती, जितनी बात होती है म्यूचुअली इंस्पायरिंग कि सबका ध्यान सब जगह संसार से हटने के बाद में इट शुड रिमेन ऑन द डिविनिटी, ऑन भगवान। तो आज दिस इज टुडे आई शुड से इट्स अ मिरेकल दैट वी हैविंग दिस सत्संग वेयर इन Kigali, एंड Kigali इज इन अफ्रीका, Rwanda, out of 5 provinces, Kigali is the capital of Rwanda. It's about 6,000 kilometers away from Delhi, and very, very green, serene place, very quiet place, where you have seen the nature all around, green, and very clean and lovely place. It's a small place, so only about 9 lakhs of people, and about 3,000 Indians staying here. But to have a satsang to here in Kigali is a unique experience. With Swami's grace, like you were reminding us, you showed us all this picture. We went back in time in 1998, in May, June 1998, long time back, yeah? And we had the privilege to sing His glory in Ottawa Science Center, Toronto York Science Center, in Los Angeles Science Center, in Dr. Narendra Reddy G's Science Center in Arcadia, in San Diego, also Science Center, with Stan Weiss, you heard his name, his book you've read, right? Psychiatrist book. And there also we had this satsang. And in many places all over the world, in 33 cities across in the globe, in North America, we had the opportunity in New York, New Jersey, Pennsylvania, Washington, and even in United Nations as well. So that was in the North America. But this is the first time you're having a satsang in Kigali. And this is a very interesting story about Kigali. You see, 2 years back, our son, Raman, is posted here as a pilot flying for Rwanda Airlines. And he took us to a temple, a Ram temple, where there was a satsang going on about the art of living. After that, the satsang, I just talked to the devotees there. I said, is there a sign devotees here also? So the moment I said sign devotees, there are lots of people started coming and say, Sai Ram, Sai Ram, Uncle Sai Ram, Sai Ram. And suddenly I found that, oh my God, the name of Swami is everywhere. And we met many Sai devotees there. And we met a particular family, and the Sai Nath family. And their family, very devoted people there. And there the lady's name is Padma Sai Nath. And for the last 2 years, we are having satsang, sharing Swami's teachings, singing His glories, you know, and then exchanging. And then they are really maha pleased. So that is the glory, the experience of Swami. As you know, Parthishwara, he was born in Parthi, and he's the Ishwara Parthi, Puttaparthi. So we call him Ishwara, Parthishwara. But at the same time, we are seeing now, experiencing now, his Virat Sarupa all over the world, wherever his name is, his glories are sung, and surely his presence always there. And his presence is felt as peace and love. No? Jaise Ramayana mein likha hai na, Tulsidas ji ne kaha, Ram sarvatra samana, prem se prakat hui main jana. So yahan par, wherever we went, There, everybody started saying, Sai Ram, Sai Ram, Sai Ram. We have here in this home,
we have to help. We call them a part of our extended family. And those domestic help also, when they greet us in the morning, they come in the morning, say, Sai Ram Papa, Sai Ram Mummy. And we feel so happy. And that is the name of Sai is Katina Ram Se Bada Ram Ka Naam. So sab jagah Ram Naam Ka Hame Wo Sunai Diya. And leave alone USA and North America and Kigali, we went to Los Angeles. There we were having a satsang with the Dr. Narendra Reddy. There we met a doctor. His name was Dr. Gupta. And he was told us a very unique story. He says, Kapil Sharma, we went to Russia, and there he said he went up the hill in the mountain, and they were up in the mountain. He saw a shack there, and only one light was lit in that small shack. And he went there, he found Sai Baba's picture there, and a lamp lit in front of them. So the remotest corner of the world, there also, in Igaloo also, in North America also, here, there, everywhere. But Swami says, do not limit me to the brick and mortar walls of Puttaparthi. I live in the butter soft hearts of all people. That's it. So we feel his presence, not only in a particular place, but in the entire universe, we see he's from some way or the other. So that's the miracle of Swami. Here in Canada, here in Kigali or in Rwanda, there's a quote here that it says, God sleeps here in Rwanda. So when I read that, you see, let us understand the meaning of God sleeps here in Rwanda. Sleeping here means sleeping to the world. When God himself is disconnected from his own prakriti, his nature, his creation, then he alone is Om Purnamada. He is Purn, total. Usme se kuch nikalta nahi, add nahi ho sakta, he is all total. Purn hai wo, Om Purnamada. Purnamidam. Aur usi mein se ye unka banave sankalp se, ye sara jagat, sara sansar, sari creation, unhi ki wajah se ye bani bhi hai, which is only a creation. Looks so real, isn't it? Now that we are watching, talking to each other, living, everything looks so real. But in the end, at the end part of it, that everything is changing constantly, everything has a limit. So the best thing is, as long as we are in this human body, we must endeavor to realize the real form of Swarupa of Lord within each everyone's heart. You see, frame, akar, mein vikar aata rehta hai. But nirakar mein kabhi koi vikar nahi aata. So the real form of Swami is the peace and anandam within each person's heart. So I can say in a satsang, the pahila jo hai, jo charan hai, uska, wo hai sharvanam, sunna, bhagwan ki leelaon ko, kathaon ko sunne mein ruchi hona. That is the most important thing. Usme kaan pavitr hote, bolne se apna mukh pavitr ho jata hai, aur haathon se seva karne se hamare haath pavitr ho jate hain, aur hamare charanon se, pairon se jahan bhi hum jate hain satsang sunne ke liye, to like our feet are also get, you know, wo bhi pavitr ho jate hain. To hamari puri indriyan jab hum bhagwan ke upar arpan kar dete hain, to hamari sari indriyan pavitr ho jati hain. इसलिए भगवान का जो श्रवण है, एक बार नहीं, बार बार सुनने में जो इंटरेस्ट आता है, वो जो इंटरेस्ट जो आता है, जो रुचि जो आती है, नो मैटर हाउ मेनी टाइम्स वी हैव हर्ड इट, एवरी टाइम वी हियर इट, बार बार उसके अंदर सुनने से जो रुचि आती है, जो इंटरेस्ट आता है, वो हमें हमारे हृदय को, दिल को, पर्दे को द्रवित कर देता है. इट, यू नो, इट गिव्स इमेंस प्लेजर. अच्छा, दी वन थिंग स्टार्ट ऑफ, जैसे आपने कहा था, थोड़ी देर छोटी सी फ्लाइट कर लेते हैं. You see, कहने की जरूरत नहीं है. You know who made me a pilot? Sai Baba made me a pilot. How long it took me to find out? Maybe about 40 years it took me to find out that he made me a pilot. And by his grace only that he made me a pilot, by that virtue of that being a pilot, that I had the privilege to fly various saints and sages on board the flight. है ना, स्वामी चिन्मयानंद जी, दयानंद जी, निसर्गदत्त महाराज भी, उनके दर्शन भी हुए, नवेश भाई ओझा, मुरारी बापू, एंड ऑफ कोर्स
then came on the scene finally, the Sri Satya Sai Baba. Kaise aaye? You see, he sets the tree. Jaise hum log bagiche mein ya khet ke upar jab beej bote hain, to first we, you know, till the land, to soft banate hain. And then when it is soft, then we put the seed in it. Aur seed karne ke baad mein, then we put pour it, water in it. The sun or water say, then it starts to sprout. जब वो स्प्राउट करने लग जाता है एंड दैट इज द टाइम व्हेन यू आर रेडी टू रिसीव. इसलिए भगवान क्या करते हैं, पहले हम लोगों को डिजर्विंग बना देते हैं, टू मेक अस एलिजिबल डिजर्विंग टू लिसन टू हिज ग्रेस. देन ओनली वी आर एबल टू रिकॉग्नाइज दैट ये जो फॉर्म लेके आए हैं, ये तो फॉर्म लेकर वो राम भी, श्री राम बन के भी आए थे कलयुग में, और द्वापर के अंदर श्री कृष्ण भी लेके बन के आए थे, और ये कलयुग के टाइम में वो श्री सत्य साई बाबा भी लेके आए थे. उनका सत्य परिचय तो है उनके नाम से. उनका नाम जो रखा गया, जो शुरू में रखा गया, वो सत्य नारायण. That speaks all about Sri Satya Sai Baba. Raju is of course the family name. So Satya Sai Baba, Satya Narayan, he is the truth. है ना? वो truth के ऊपर मेरे को याद आया कि हम लोगों को interview दिया उन्होंने 1982 के अंदर. I flew on a flight many times to Sharma. कभी आता पुटवर्ती, मैं स्वामी में आता. So again on a flight to Bhopal and Bangalore and to Bombay, and used to ask me, Sharma, कभी आता पुटपर्ति, मैं कहा स्वामी में 22 मई 1982 को आता. इसे अच्छा अच्छा आओ अच्छा आओ अच्छा आओ. तो दैट इज दैट्स द वे ही चूजेस द टाइम, ही चूजेस द टॉपिक, एंड ही चूजेस हिज डिवोटी टू कन्वे अ सर्टेन मैसेज दैट ही केम फॉर टू कन्वे दैट मैसेज. तो उस दिन 22 मई को 1982 को हम लोग तैयार हो गए. तैयार होके हम लोग घर में आए. आई शेयर विद माई वाइफ, मैंने कहा देखो स्वामी ने बुलाया, लेट्स गो टू पुटपर्ती. तो हमने तो देखा, तो वी हैड वेरी लिटिल मनी विद अस. तो मैंने कहा क्या करें भाई, पैसे तो बहुत कम है. देन आई वेंट टू द एयरलाइन ऑफिस. सडनली द अकाउंटेंट सेड, कैप्टन शर्मा, यू हैव सम अनअकाउंटेड मनी लाइंग इन योर अकाउंट, डू यू वांट इट? आई सेड व्हाट मोर ग्रेटर ओकेजन, या वी वांट इट. वी टुक 4000 रुपीज इन अस, took the ticket from Delhi. We went to Madras. From Madras, we landed there in a hotel, Taj Hotel, and the front office manager said, Captain Sharma, you on your visit to Patti? I said, yes. I said, these are the two rooms, stay here as long as you want, free, no charge. So I said, pretty good. And then when we expressed the desire to go to Bangalore, there were two cars that they were offered to us. And Captain Sharma, they'll take you and your family to Bangalore. And that car also was complimentary. Look what is happening. When he calls you, you don't have to do anything. Everything, he arranges everything. We went to Bangalore. There we stayed in Taj Manor Hotel. Taj Manor Hotel, very, very nice hotel. And he also, the front office manager says, Captain Sharma, you come for Swami's darshan? I said, yes, yes. He said, okay, stay here. He gave us two rooms, stay here, free, no charge. 4,000 rupees intact. We didn't spend a penny. And then in the evening, we found out, Swami, where is he? So we were told, Swami has gone to Kodaikanal and he is going to come tomorrow morning. So we said, okay, fine. So tomorrow morning, we all went to the airport. I went to the airport with our wife and three children. And the airport, we went and we were waiting for Swami to come. And he came in a Boeing aircraft, landed there in Bangalore. And as the aircraft parked, I was standing by the, at the bottom of the steps. And I was looking at the cabin door to open for the Lord to appear. And jaise hi jahaz ruka aur wo ladder lagaya wahan par, to ekdam se darwaza khula, and there in the frame of the door there was standing the Sai Baba standing right straight there. Mere ko wo jo hriday ke andar jo ankit ho gaya, that image I can never forget. It's aisa laga jaise surya uday ho gaya ho, aur unki wo smile unki dekhte hi, you know, that smile speaks. Expression speaks more than the words.
उनके जो एक्सप्रेशन थे वो स्माइलिंग उनकी वो थी, स्माइलिंग करते हुए वो धीरे धीरे स्टार्ट स्टेप से नीचे उतरते आए, 1 2 3, और उन्होंने क्या किया अपना ना लेफ्ट हैंड ऐसे एक्सटेंड कर दिया, तो आई गॉट दी क्लू, तो मैंने अपना वो जो रेली होती है ना लैडर की वो लेफ्ट से पकड़ के आई स्टार्टेड माई राइट हैंड लाइक दिस एंड आई स्टार्टेड टू क्लाइंब अप, क्लाइंब करके एंड वी बोथ मेट इन द मिडल ऑफ दी स्टेयर के इस लैडर स्टेयर्स, तो उन्होंने अपना हाथ मेरे को ऐसे रखा, ऐसे रख करके आई लुक स्ट्रेट इन टू हिज आईज लाइक दिस, और मैं एक एक स्टेप करके नीचे उतरने लगा, और स्वामी मेरे की तरफ देखते हुए मुस्कुराते हुए वो भी मेरे साथ नीचे उतरने लगे। नीचे उतर के द मोमेंट आई लैंडेड ऑन द ग्राउंड आई रिमूव माय हैंड, स्वामी रादर रिमूव हिज हैंड एंड आई देयर वाज लॉट ऑफ विभूति ऑन माय हैंड, दैट वाज हिज वेलकमिंग। यू सी 1000 मदर्स का लव, यही तो होता है जब वो बुलाते हैं, ही अरेंजेस एवरीथिंग, आपको कुछ नहीं करना पड़ता, जब आपने टोटल उनको सरेंडर कर दिया और प्यार से उनको सरेंडर कर दिया, देन द ऑल ओनर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, सब कुछ करता धरता तो वो है सब कुछ, तो उन्होंने जो उन्होंने वेलकम किया, जो हाथ में जो उनके मेरे अभी भी मेरे एकदम से मेरे को आई गेट इमोशनल व्हेन आई फील दैट द हैंड वाज फुल ऑफ विभूति, तो बहुत मेरी प्रसन्नता हुई मेरे को और मैं अमेज बहुत खुश हो गया, उनको प्रणाम किया। स्वामी केम इन द मर्सिडीज कार थी, वो उसके अंदर बैठ गए स्वामी, तो उनका ड्राइवर था आई डोंट नो व्हाट हिज नेम वाज, मयूर था या पुष्पक ऐसा कुछ नाम था उनका, जो स्टूडेंट ड्राइवर, तो वो जब स्टार्ट करने लगा द कार वोंट स्टार्ट, तो ही केम स्टूडेंट के इसे कैप्टन शर्मा कैन यू एंड योर चिल्ड्रन कैन यू पुश द कार, आई सेड पुश स्वामीज कार, सारे संसार को चलाने वाले वो है और हम उनकी कार को कैसे पुश करेंगे बाबा, तो विद यू नो विद अटमोस्ट डिलाइट हम पीछे से, मैं इधर से लग गया, इधर से रजत और रमन दोनों बच्चे थे, दोनों कारों को पुश किया एंड वी कुड सी स्वामी सिटिंग इनसाइड यू नो एडजस्टिंग हिज हेयर लाइक दिस, वो सीन कभी भूल नहीं सकते, उनको याद करते करते मन मोहक हो जाता है और एकदम से नो यू फॉरगेट द वर्ल्ड, यू फॉरगेट इवन योरसेल्फ, उस वक्त कुछ भी नहीं रहता, पूर्ण से पूर्ण मादाय पूर्ण मेवा वशिष्ठते, तो पूर्ण ही रह जाता है, और पूर्ण क्या है, ये संसार जगत है, ये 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 चालियावान है, ये टोटली चेंजिंग है, आज से कल बदलता रहता है, जो पूर्ण शेष रह जाता है, जो कभी बदलता नहीं है, नाशवान नहीं है, नित्य है, इटर्नल है, वो परमपिता परमेश्वर इस वक्त मनुष्य रूप लेकर के आए थे, तो वो देख करके उनको बहुत प्रसन्नता हुई, तो उनको आए तो हमको वहाँ पर क्या कहते वृंदावन के अंदर शाम को दर्शन के लिए गए हम लोग, तो गए तो स्वामी एकदम से आए आकर के कहने लगे वेयर इज कैप्टन शर्मा, तो मैं ऑफकोर्स आई वॉज यू रिमेम्बर द वाइट फील्ड के अंदर वो जो कृष्णा की स्टैचू है वो पेड़ के पास में और शेड लगा हुआ है राइट, तो वहाँ पर हम लोग बैठे थे, तो दैट सेवा दल का कैप्टन शर्मा स्वामी इज कॉलिंग यू, so we are so we I came forward, then he says Kisharma you stand here by the pillar, to wo pillar ke baad mein hum log khade ho jate the, so every time Swami used to come and used to first meet us and then Sharma are you comfortable in the hotel, I said yes, then I said no Swami I am not comfortable, he says tell me, मैंने कहा स्वामी वी वॉन्ट टू स्टे इन द आश्रम, इसे ओके ओके मैं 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 इंतजाम करता है, हाँ तो वो इंतजाम करता तू इधर आओ, तो उधर तो अगले दिन से आए हम लोग, ही गेव अस ए रूम, ही गेव अस ए एवरीथिंग, पांच हम लोग थे तो सबका इंतजाम अच्छी तरह से किया उन्होंने, तो और फिर उसके बाद में ही मेड अस वेरी वेरी कंफर्टेबल, उन्होंने 5 mattresses 5 plates और ये टिफिन कैरियर ये अटरम शटरम सब दिया रूम, तो यू नो यू फील दैट यू आर इन द बेस्ट हैंड्स ऑफ, कि वो माँ नहीं है वो 1000 mothers हैं, तो वहां पर फिर एक दिन शाम को कहते हैं कम मंडपम है ना सामने वहां पर जो जो शेड बना हुआ है व्हाइट फील्ड के अंदर, वहां जाकर के वहां हमें बुलाया, हम उनके चरणों के पास में जाके बैठ गए तो वो हमारे सामने बैठ करके ऐसे ऐसे करके ना, और वो स्टूडेंट भजन गा रहे हैं और स्वामी करताल बजाए जा रहे हैं ऐसा करके, और आंखों में ऐसे करके देखे जा रहे हैं और आनंद भरे हैं, यानी उनकी जो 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 उनकी जो देखते ही आंखों के अंदर थ्रू दी आईज ही डिसेंड्स इन दी हार्ट,
और हार्ट में डिसेंड करते ही एकदम से दुनिया गायब हो जाती है, संसार जगत गायब हो जाता है, आपको अपनी शुद्ध बुद्ध भी नहीं रहती है। ऑल दैट रिमेन्स इज दैट दैट फीलिंग ऑफ दी सुप्रीम आनंदम, और आंखों की देर तो देखते ही रह जाते हैं। तो बहुत ही आनंद से भरा। तो दो दिन ऐसा रहा, तो तीसरे दिन हमारे बड़े लड़के ने कहा, उसने कहा कि मैं पापा आई थिंक वी शुड सिट एट द बैक, लेट अदर्स ऑल्सो एंजॉय बीइंग क्लोज टू स्वामी। तो हम लोग जाके पीछे जाके बैठ गए, बट डिस्टेंस डजंट मैटर, ही वाज स्टिल लुकिंग एट अस राइट बिहाइंड, और बैठ करके उसी तरह से करे जा रहे थे एंड फीलिंग अस विद द नेक्टर इन लव, आनंद हम दिए जा रहे थे। ये देख करके यहाँ तो जो है द टेक अवे यहाँ से ये है कि इट डजंट मैटर वेयर यू आर, हाउ फार यू आर, एज लॉन्ग एज यू थिंक ऑफ हिम ही इज इंस्टेंटली देयर राइट देन एंड देयर, बिकॉज ही डजंट, ही नॉट ओनली रिजाइड्स इन प्रशांति निलयम और इन पुट्टपर्ति और इन व्हाइटफील्ड और एनीवेयर, ही रिजाइड्स इन द बटल्स ऑफ हार्ट्स ऑफ ऑल पीपल। इसीलिए वो हमारे हर एक के हृदय में होते हुए भी, तभी तो उनसे कहा जाता है कि आई एम वॉचिंग द वे यू थिंक स्पीक एंड टॉक एंड डू एक्शन। बिकॉज उनका गीता में भी लिखा है ना, उपनिषद में भी लिखा है कि गॉड हैज 1000 आईज, 1000 ईयर्स, 1000 माउथ्स, 1000 हैंड्स एंड 1000 लेग्स। 1000 मीन्स दैट ही इज इन द बोसम ऑफ, इन द हार्ट्स ऑफ ऑल पीपल, दैट्स व्हाई ही ऑल हैंड्स ऑल आर्म्स ऑल फॉर्म्स आर हिज फॉर्म्स ओनली, उन्हीं की फॉर्म है। ये हमको रियलाइज करने के लिए उन्होंने मनुष्य रूप में जन्म लिया। ही सेज आई एंड यू आर नॉट डिफरेंट, that has to be removed, that feeling of ignorance has to be removed, that I and you are different. तो उन्होंने क्या किया कि 2 जुलाई 1966 में एक डिस्कोर्स दिया था, बहुत अच्छा डिस्कोर्स दिया। उन्होंने ये कहा कि देखो पहले जो होता है ना इनर्शिया होता है, इनर्शिया मीन्स लेजीनेस, दैट इज कॉल्ड तमस, ऑफ कोर्स यू नो दैट। तो तमस के बाद में देन यू हैव टू गियर इनटू एक्टिविटी टू रिमूव तमस इनटू एक्टिविटी। तो जब एक्टिविटी हो जाती है देन यू राइज फ्रॉम द इनर्शिया टू एक्टिविटी। एक्टिविटी मींस एक्शन, एक्शन मींस कर्म, कर्म मींस कर्म योग। तो कर्म योग करने से जो आपको शांति मिलती है, कैसे कर्म करने के बाद में फल की कामना ना करने से तुरंत शांति मिलती है, ये श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया 12th चैप्टर के अंदर, 12th श्लोका के अंदर। तो ये कर्म योग उन्होंने सिखाया। उसके बाद में तेनी से राइज फर्दर, डोंट स्टॉप हियर, गो टू सत्व। सत्व मींस एब्सोल्युटली सीरीन, पीसफुल। उस वक्त आपके सारे कर्म सारे के सारे निश्चिल हो जाते, स्टेडी हो जाते, बिकॉज देन यू आर नॉट द डूअर, देन ही इज द डूअर। वो कहते ना करते हो तुम कन्हैया, ना मेरा हो रहा है, देन ही इज द डूअर। तो इसलिए धीरे धीरे उस स्थिति पे पहुंचना भी हमारी जिंदगी के अंदर बहुत आवश्यक है कि दैट सडनली वी बिगिन टू रियलाइज कि भाई करने वाले तो तुम हो, है ना, साई एक सहारा और वही करने वाले तुम ही हो। तो उस इस जीवन के अंदर जो हमें रास्ता पार करना है, वो उनके जो पहला वाला जो उन्होंने जो जो भजन गाया था, यू रिमेम्बर द एज ऑफ आई थिंक 14, जो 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 वो पुट्टपर्ति के अंदर व्हेन ही सेज माई माया हैज गॉन, my devotees are calling me, I know more your satya, and then he renounced the world, and then he the first song he sang was guru manas bhajale guru charanam dustar bhavsa, और भाई ये तो आप लोग अच्छा गा सकते, दूसर भव सागर तरनम। इसके अंदर सारा की सारा आ जाता है। मानस मीन्स ऑल ऑफ अस, है मानस है मानव के पुत्र, है मनु ऋषि के पुत्र की संतान जो है ना, मनु एंड शत्रुघ्न की संतान, वो मनु है, वो मानस है, एंड दैट इज मनुष्य, दैट ऑल ऑफ अस है, वहां से डिसेंडेंट है हम लोग। भजरे गुरु चरणम, गुरु की शरण में जाकर के और उन्हीं की शरण में जाकर के उनका नाम ले लो। तो ये दुस्तर भव सागर, ये जो जीवन है ना, ये जीवन के अंदर दुख सुख जो आते रहते हैं, जिनको हम संभालने में हमें कभी दुख कष्ट होता है तो दुखी हो जाते हैं, और खुशी होती तो खुश हो जाते हैं, ये अप्स एंड डाउन जो चलते रहते हैं, और हम उससे हम तर जाते हैं अगर हम भगवान की शरण में जाएं, तो वो हमको इससे सबसे दूर रखते हैं। इसलिए
इसलिए हमें ये भगवान से ये सबक मिलता है। एक और मुझे बहुत अच्छा याद आता है कि इतना दूर बैठे हैं हम लोग, वी आर 6000 माइल्स किलोमीटर अवे फ्रॉम दिल्ली हियर, एंड देन इट रिमाइंड्स मी कि एक स्वामी के डिवोटीज न्यूजीलैंड से प्रशांति निलय प्रति में स्वामी से मिलने आए, आकर के उनको इंटरव्यू हुआ और उन्होंने कहा स्वामी वी हैव कम फ्रॉम 12,000 किलोमीटर्स टू हैव योर दर्शन। इज इट रियली 12,000 किलोमीटर्स? आई थिंक यू हैव नॉट मूव्ड एन इंच। तो देवर अमेज़्ड कि स्वामी ने ये क्या कह रहे, यू हैव नॉट मूव्ड एन इंच। इसमें देखिए कितने गहरा संदेश है हमारे लिए सबके लिए। यू सी स्वामी, डिस्टेंस डज नॉट मैटर। When you think of Swami, he's not 12,000 kilometers away in New Zealand or Sydney or New York or anywhere. He's right there in your bosom, in your heart. Khali kya karna hota hai? Bas, nigahein jhuka li, mulaqat ho gayi. So see, this is the, and how long does it take? It just in remembrance. Kisi der lagti nahi inko yaad karne ke andar. To ye isko substantiate bhi, jo bhi baat kahi jaye na, जब तक उसका शास्त्र प्रमाण ना हो तब तक उस पर एकदम से यकीन नहीं करना चाहिए। दिस इज हैज बीन स्टेटेड बाय भगवान कृष्ण इन द गीता इन द 9th चैप्टर इन द 29th श्लोक। जब श्री कृष्ण ने कहा कोई मेरा प्रिय नहीं है, कोई मेरा अप्रिय भी नहीं है, जो मुझे प्रेम से भजता है वो मेरे में है और मैं उसके अंदर, है ना, मैं उसके हृदय में प्रकट हो जाता हूँ। वो निर्गुण निराकार हर एक हृदय के अंदर रहते हुए भी ऑल अलाइक, नो मैटर किसकी हम बात करें, अच्छे बुरे कोई भी इंसान हो, किसी की भी बात करते हो, हर एक की हृदय में रहते हुए, और वो क्या कहते हैं, मैं निर्गुण निराकार रूप से सबको मैं साक्षी भाव से देखता रहता हूँ, लेकिन जो मुझे याद करता है, जो मुझे प्रेम से भसता है, उसके हृदय के अंदर प्रकट हो जाता हूँ। जब हृदय के अंदर प्रकट हो जाते ना, तब हम उनसे प्रार्थना करते हैं, तब उनसे हम उनकी याद करते हैं, तब हमारी फरियाद सुनते हैं, तब हमारी देन ही कम्स टू हेल्प अस, तब वो हमें हेल्प करते हैं, गाइड करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, एंड ही लव्स अस, दैट इज हिज ग्रेटेस्ट द प्रेजेंस ऑफ स्वामी। एक दिन याद है इंटरव्यू रूम के अंदर ही टू टेक अस लास्ट इन द इनर रूम, तो हम समझ नहीं पाए था क्या कारण था। उसका कारण ये था कि अंदर वो हमें लास्ट में ले जाते, सो ही कुड गिव अस मोर टाइम। तो वहाँ जा करके हम लोग बैठते थे, पीछे सेशन होता था, एंड यूज टू यू नो बहुत अपनी ऐसी ऐसी बातें बताते थे जिससे हमें पता चले कि उनकी प्रेजेंस जो है, दैट इज नॉट नाउ दैट ही सिटिंग देयर, ही नोज अस राइट फ्रॉम इटर्निटी। वो हमेशा, जब से संसार बना होगा कोई इसका अंदाजा नहीं लगा सकता, हमेशा से वो हमारे साथ में है। इसका अंदाजा उन्होंने दिया कि मैं लास्ट में आया, आने के बाद में मैंने स्वामी को कमरे में रूम में जाते थे पहले मैंने प्रणाम किया, मैंने कहा स्वामी यस यस स्वामी वी हैव अ पिक्चर ऑफ योर्स इन अ ड्राइंग रूम, व्हेन आई गो ऑन ए फ्लाइट ऑलवेज टच योर फीट एंड देन आई गो ऑन ए फ्लाइट। तो वो कहते हैं शर्मा शर्मा शर्मा, तुम कितना ओल्ड डिवोटी हो माइन, अरे बाबा आई एम नॉट इन द पिक्चर, आई एम इन योर हार्ट। तो वो बात मैंने बांध करके रख ली कि कभी भी हम ये सोचें कि वो हमारे से दूर हैं या उनके दर्शन नहीं हुए या कैसे नहीं हुए, दर्शन करना हमारे हाथ में है, कृपा वो है, कृपा उनकी होनी चाहिए, वो उनकी कृपा होती है तो हमारे उनके दर्शन भी हो जाते हैं। तो ये ऐसी बहुत उनकी कृपा है साईं बाबा की। अच्छा, आज एक बहुत इंटरेस्टिंग बात कहें कि एक हम ओम की बात करते हैं आज, बहुत अच्छी बात है। ओम की बात में स्वामी ने ये 23 नवंबर 1966 अगेन उन्होंने ये एक डिस्कोर्स दिया स्वामी ने, और ये कहा ओम का परिभाषा उन्होंने बताई, ओम इज अ साउंड। और स्वामी कहते हैं कि जो चीज चलती है मोशन मोशन में है उसकी आवाज होती है। ही सेज इवन द आईलिड्स, जब ये भी आपस में मिलते हैं फड़कते हैं उसकी भी आवाज होती है, हाउ एवर फेंट इट इज। द
then Swami says this sometimes you may not be able to hear the voice. जहाँ सारे जगत में संसार के अंदर जहाँ चंद्रमा सूर्य और प्लैनेट्स वगैरह ग्रह सारे के सारे जो मूव कर रहे हैं, देयर इज अ मोशन, देयर इज अ साउंड. एंड स्वामी ने कहा कि जब भगवान ने जब ये अपने आप में से जैसे वो लिंगम निकाला था ना शिवलिंग के शिवरात्रि के दिन में, ऐसे भगवान ने संकल्प किया और ये जगत प्रकट हो गया. और जगत प्रकट होने के बाद में स्वयं उसके अंदर प्रवेश कर गए और जगत में एक्टिविटी शुरू हो गई. तो ये भगवान की ये महान कृपा है. जब जगत बना, बनने के बाद में ही वो जो पहला जो साउंड है प्रणव साउंड, दैट इज ओम. एंड दैट ओम हैज मेनी मीनिंग. अपार्ट फ्रॉम मेनी मीनिंग यू कैन से इज की ऑल परवेडिंग, हर समय में, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, हर जगह में वो रहने वाले और हर परिस्थिति में रहने वाले और हर हर पृथ्वी में वो हैं और जल में वो हैं, आकाश में वो हैं, बियॉन्ड एवरीवेयर ही ओनली इज. उनके अलावा वासुदेव सर्वम और कुछ है ही नहीं. ये सत्य साई बाबा का ये विराट स्वरूप इनको हमें देखने को मिलता है. तो ये इसके अंदर भगवान की जो ये जो कृपा होती है, इस कृपा पात्र बनने के लिए ना हमें भगवान का नित्य स्मरण करते रहना चाहिए. और हम आपको एक बार जैसे आपने कहा ना, चलो लेट्स गो ऑन ए फ्लाइट करके देखते हैं. तो जो स्वामी इतना सारा पढ़ने लिखने के बाद में जब पता चला हु इज दैट जिनको हम परमपिता परमेश्वर कहते हैं, भगवान कहते हैं, क्या वो श्री सत्य साई बाबा हैं या ब्रह्मांड नायक है सारे जगत में संसार में रहने वाले? ये प्रश्न आपको याद है ना, पार्वती जी ने शिव जी से पूछा था जब वो पेड़ के पास में बड़े सुंदर मुख मुद्रा में बैठे हुए थे. तो पार्वती जी ने कहा, भगवान बताइए श्री राम, क्या दशरथ नंदन श्री राम है या ब्रह्मांड नायक श्री राम है? तो ये प्रश्न सुन करके शिव जी बहुत प्रसन्न हो गए. हे हिमावती, हे पार्वती, ये मैं प्रश्न पूछने के लिए तो मैं कब से तुम्हारी इंतजार कर रहा था. कोई मेरे से पूछे कि श्री राम की वो दशरथ नंदन है या वो ब्रह्मांड नायक है, और वही प्रश्न आज है भगवान श्री सत्य साई बाबा, क्या ये ईश्वरानंदन है जो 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 वहाँ पुटपति में जहाँ इनका जन्म हुआ था, या वो ब्रह्मांड नायक है? सब जगह वही वो हैं. तो ये इसका जानना बहुत आवश्यक है. जब भगवान अवतार लेते हैं है ना, तो अवतार रूप में आते हैं, अपनी माया को अपने अधीन करके और वो एक मनुष्य रूप धारण करके आते हैं. जैसे लिखा है ना फोर्थ चैप्टर के अंदर, 5, 6, 7, 8 श्लोक के अंदर, भगवान मनुष्य रूप लेने आते हैं कल्याण करने के लिए. इसी तरह से साईं बाबा भी, हम लोग बहुत भाग्यवान हैं, आप लोग बहुत भाग्यवान हैं, स्वामी के इतने इजीली दर्शन हो रहे जो उन्होंने जो ऋषि मुनियों के लिए भी बहुत दुर्लभ है. एक वो याद है आरण्य कांड के अंदर जब उन्होंने ऋषि से पूछा, उन्होंने श्री राम ने, आप मुझे कोई ऐसा स्थान बताओ जहाँ मैं अपने 14 वर्ष में अपने यहाँ गुजारूँ. तो उन्होंने कहा था, हे भगवान, हे राम, आप कहाँ नहीं है, यहाँ देखें आप ही आप हैं, फिर भी आपने मेरे से अगर पूछा है तो यहाँ जाके वो गोदावरी रिवर के पास में पंचवटी है, वहाँ जाके आप आश्रम बनाइए, वहाँ राक्षस से उनका आप वहाँ जाके कल्याण कीजिए. आज क्या स्वामी क्या कहते हैं, स्वामी कहते हैं वो राक्षस उन दिनों में तो थे, सपोजिंग लिमिटेड या एट सर्टेन प्लेसेस. भगवान साईं बाबा कहते हैं आजकल तो ये ईवल नेचर हर मनुष्य के अंदर है, कम किसी में कम है, किसी में ज्यादा है, अपनी बुद्धि में अंदर हर एक की रहती, सुमति कुमति हर उड़ रही. तुलसीदास जी ने कहा है ना, तो भगवान ने साईं बाबा ने आकर के इतना अच्छा सबको संदेश दिया है. तो उनको अगर सब में देखना है, पहचानना है, जानना है, तो वो जाना जाता है मैंने बोला था प्रेम से है? मैंने स्वामी को बोला था, मैंने कहा आपके सेवा दल जो है यम्मा मेरे को क्या याद दिला रही है. ये कह रही है कि एक बार स्वामी के जो 2000 उसमें 1982 वगैरह से जो आते रहे, तो वहाँ के सेवा दल जो है ना प्रशांति मिलान के अंदर, वो काफी स्ट्रिक्ट थे.
उठ जाओ बैठ जाओ ऐसा नहीं करो वैसा नहीं करो. तो देवर क्वाइट क्रूड इन देयर मैनर्स. तो अंदर गए तो अम्मा ने स्वामी से कहा स्वामी ये जो आपके सेवा दल है सम ऑफ देम दे आर वेरी रूड. माँ जानता जानता क्या कहते हैं ये सब राक्षस है ये मैंने इनको संभाल के यहाँ रखा हुआ है अगर ये बाहर चले जाएंगे तो क्या तहलका मचा देंगे. तो ये स्वामी के ना जितने भी पास में रहने वाले हैं नॉट नेसेसरली दूर रहने वालों के अंदर जो उनका जो प्यार प्रेम और जो उनको जो अट्रैक्शन अटैचमेंट और जो उनसे प्यार हो जाता है ना वो बहुत महत्व की चीज़ है. जब श्री कृष्ण ब्रज वृंदावन छोड़ के गए थे सारी गोपी गोपालों ने कहा हे कृष्ण आप मत जाओ छोड़ के मत जाओ आप छोड़ के मत जाओ आपके बिना हम रह नहीं सकते. तो रोती रही सब कुछ करती रही लेकिन कृष्ण ने तो आगे का प्रोग्राम बना रखा था कंस का फिर उसके बाद में अर्जुन को उपदेश देना वगैरह वगैरह. जब उनका विरह हो गया जब वो दूर चले गए तब कृष्ण की याद उनके हृदय में बनी रही. इसलिए भगवान इस वक्त साकार रूप में बेशक ना हो लेकिन उनकी याद इस वक्त और भी ज़्यादा प्रबल हो गई है हमारे अंदर क्योंकि अब उनको हम सोचते ही वो हमारे हृदय के अंदर प्रकट हो जाते हैं. ये भगवान की महान कृपा है. आज आपके वो ने याद दिलाया वो भी मैं कर दूँ जहाज की बात. तो उसके अंदर हाँ जब हम तैयार व्यार हो गए तो एक कॉल आई मेरे पास में कैप्टन शर्मा आई सेड यस ही सेड देयर यू हैव टू ऑपरेट अ चार्टर आई सेड टू वेयर टू अमृतसर आई सेड हु इज द चार्टर पार्टी ही सेड साईं बाबा इज द चार्टर पार्टी. ये बात हो रही है 15 मार्च 1973 की भी बात हो रही है. तो आई वॉज वेरी इलेटेड बट आई डिडंट नो हु साईं बाबा इज. तो मैंने अपने फ्रेंड से पूछा भैया हु इज साईं बाबा ही सेड विजय भाई यू डोंट नो आई सेड नो ही सेड ही इज द वन विद बिग हेयर ही डज मिरेकल्स एंड यू फील पीस एंड हैप्पीनेस इन हिज प्रेजेंस एंड ही डज मिरेकल्स आल्सो. सो वी वर वेरी हैप्पी. सारी रात हम लोग उनका ध्यान करते रहे. सवेरे उठ करके 6 बजे डिपार्चर था. वी वेंट विद द फैमिली टू द एयरपोर्ट. वहाँ जाके हमने जा करके विद ऑल दी फॉर्मेलिटी जो हमने करनी होती है फ्लाइट से पहले वो करके यहाँ से वेर इज साईं बाबा सिटिंग. देन दे टोल्ड मी साईं बाबा इज सिटिंग इन द लाउंज. आई वेंट देयर टुक माय कैप ऑफ यू नो फोर्थ स्ट्राइप दिस सैट इन द पायलट्स यूनिफॉर्म और जा करके फिर मैंने जाके उनको प्रणाम किया. मैंने कहा प्रणाम बाबा. उस वक्त हम जानते नहीं थे तो हम तो बाबा ही कहते थे ना उस वक्त प्रणाम बाबा. तो जैसे ही वैसे ही किया उन्होंने आंखों में देखा और वो देखते ही रहे और उसके अंदर से ऐसा लगा जैसे वो मेरी आंखों से मेरे हृदय के अंदर ना प्रकट हो गए और एकदम से पूरा मेरा शरीर जो मेरा था स्थिर हो गया और आनंद से अमृतम से बिल्कुल भरता चला गया. एंड द बेस्ट सीन दैट आई कैन टेल यू इज उस वक्त ना मुझे अपना सुदबुद्ध रही ना सामने किसी फॉर्म की सुदबुद्ध रही. व्हाट रिमेन्स इज ओनली आनंदम. ये आनंदम ये आनंदम जो है ये उनका रूप है. तो वन डे और दी अदर जब हम लोग साधना करते हैं ना पहले हम लोग साधना करते हैं किसी पूजा पाठ से किसी फॉर्म से पूजा पाठ से करके हम उनका हम सानिध्य क्लोजनेस को हम एहसास करते हैं महसूस करते हैं फील करते हैं. फिर धीरे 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 जब हमारी जब तब ध्यान भजन कीर्तन सेवा करने के बाद में हमारे मन में जब अपार शांति आ जाती है ना तब हमको ध्यान करते करते धीरे ध्यान करते करते हमारे ध्यान के अंदर सारे आकार वगैरह सारे के सारे लुप्त हो जाते हैं और जो शेष रह जाता है वो हमारे हृदय के अंदर एक अनुभव शेष रह जाता है जो है आनंद स्वरूपा. वो आनंद स्वरूप जब महसूस होता है ना उस वक्त साईं बाबा ने अपने डिस्कोर्स में कहा उस वक्त ना कोई फॉर्म है किसी की ना भगवान का कॉन्शियसनेस है ना तुमको अपना कॉन्शियसनेस है. व्हाट रिमेन्स इज दैट विच इज इटर्नल. वो जो इंटरनल चीज़ है वो हमारा आत्मस्वरूप है आनंद स्वरूप है प्रेम स्वरूप है शांति स्वरूप है. तो उसका अनुभव करना जिंदगी के अंदर बहुत बहुत ही आवश्यक चीज़ है बहुत ही आनंद हुआ. तो ठीक है फिर मैंने कहा स्वामी आई जस्ट गॉट अ वज स्वामी द प्लेन इज रेडी वेन एवर यू वॉन्ट टू. तो कहते हैं अच्छा चलो मैं आता. तो चले जहाज में जा करके बैठ गए. तो स्वामी आए बैठ करके यू नो ही ऑलवेज सिट्स ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द फ्रंट टू रोज. सामने लेफ्ट को बैठते थे तो वहाँ बैठ गए. बैठने के बाद में आई वॉज टोल्ड कि जाने से पहले स्वामी की आप परमिशन लेना
तो आई वेंट बैक आई सेड स्वामी बाबा कैन आई स्टार्ट इंजन यस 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 स्टार्ट स्टार्ट तो फिर मैं जाके बैठ गया तो डिपार्चर टाइम हो गया लाइक यू स्टिल रिमेम्बर लोग भाग जितने ग्राउंड स्टाफ थे कोई उतरने को तैयार नहीं था भगवान का जो आकर्षण होता है वो मन को ऐसा खींच लेते हैं कि आपको उनसे उनसे दूर जाने का दिल ही नहीं करता ऐसा दिल करता है बस इनको कुछ देखे ना सुने ना कुछ करें नहीं सिर्फ इनके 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 देख दर्शन ही करते रहे इनके और चरणों पे ध्यान जाता है कभी और कभी उनके मुख की तरफ ध्यान जाता है कभी उनकी स्माइल की तरफ ध्यान जाता है वहाँ जा कर के यू नो इतना आनंदम आता है उसके अंदर इट इज मोर देन दी मेडिटेशन मेडिटेशन में तो पीस मिलती है पर इसके अंदर आनंदम मिलता है दैट इज द डिफरेंस व्हेन वी डू मेडिटेशन यस वी फील पीस पर जब यहाँ इनके दर्शन होते हैं तो उसके अंदर आनंद आता है वो आनंद जो आता है ना दैट इज समथिंग टू बी एक्सपीरियंस फिर जाकर के कॉकपिट में बैठ के देन आई स्टार्टेड आई टू मेक एन अनाउंसमेंट ऑल ग्राउंड पर्सनल प्लीज डी प्लेन वी आर गोइंग टू स्टार्ट दी इंजन नाउ सब रिलक्टेंटली नीचे उतरे इंजन स्टार्ट किया गए टारमैक पे गए टेक ऑफ किया टेक ऑफ के बाद में टर्न टुवर्ड्स अमृतसर तो आई टोल्ड दी को पायलट प्लीज माइंड द प्लेन आई गो एंड इन्वाइट बाबा इन तो जैसे ही मैं जाने लगा तो जाने के बाद में द एयरहोस्टेस कम्स रनिंग इन इज कैप्टन शर्मा आई सेड यस आई सेड स्वामी इज डूइंग मिरेकल आई सेड व्हाट मिरेकल इज ही डूइंग ही सेड आई अप्रोच स्वामी एंड आई सेड स्वामी विल यू हैव सम टी और कॉफी तो स्वामी सेड नो मामा नो टी नो कॉफी तो ही सेड स्वामी प्लीज हैव समथिंग तो ही सेड ओके टी तो शी वेंट इनटू द पैंट्री स्टार्टिंग टू मेकिंग टी यहाँ पर जो चीज है जो हम लोगों को टेक अवे है जो याद करने की है एक बार अगर भगवान के दर्शन हो जाए परमानेंट इम्प्रिंट हमारे हृदय पे बैठ जाता है उनकी छवि हमारे मन के अंदर बैठ जाती है विच इज विच कैन नॉट बी इरेस्ड हमेशा से रहती है दैट गर्ल स्टार्टेड टू मेक टी लेकिन उनका पोर्शन ऑफ अ माइंड रिमेन विद साईं बाबा उनके साथ में एक कनेक्शन बन गया So that is the connection which is binding that brings you together. Bhagwan ke saath mein milane ke liye connection hi kafi hai. So she brought the cup with the stirring one cube of sugar. So Swami ne kaha, Baba ne kaha, what are you stirring? So she says stirring one cube of sugar. It's a CC. The Baba lifted the sugar and it turned into a silver locket. बहुत खुश हो गई कि कीप दिस लॉकेट विद यू ऑलवेज ऐसे बहुत सारे उन्होंने मिरेकल किए एक को लेडी को वो उन्होंने गोल्डन इयर रिंग्स बना के दिए तो गे लॉर्ड्स वालों ने ये चार्टर फ्लाइट अरेंज की थी फिर उसके बाद में अब मैं कॉकपिट पे जाके बैठ गया तो थोड़ी देर के बाद में देखा अब मेरे उनके दर्शन करने के बाद में दो आई वॉज फ्लाइंग द एयरक्राफ्ट मेरे कोने के अंदर माइंड के अंदर एक कनेक्शन बैठ गया और उनका ध्यान मेरे में उनके ध्यान उसी में लगा रहा बट हैंड्स आर फ्री आई वॉज स्टिल फ्लाइंग दी एयरक्राफ्ट तो यहाँ मैं ये कहना चाहता हूँ कि नो मैटर व्हाट यू आर डूइंग आप चाहे ऑफिस का काम कर रहे हो चाहे किचन में काम कर रहे हो चाहे वॉट एवर यू आर डूइंग इट डजंट मैटर दैट इज वो तो कर्म तो हमें करना ही है ये जो कर्म इंद्रियां हैं इनको तो हमने उनकी सेवा समझ करके कर्म तो करना ही है लेकिन ध्यान उनकी तरफ करते रहने से हमारे कर्मों में शुद्धि हो जाती है जैसे एक एक जैसे एक तुलसी का दल जब एक भोजन के अंदर डाल दिया जाता है तो पूरा भोजन शुद्ध हो जाता है इसी तरह से भगवान का नाम लेने से ही हमारे मन के अंदर एकदम शुद्ध और शांति हो जाती है धीरे धीरे देखा तो साईं बाबा केम वॉकिंग इन आकर के मेरे पास में खड़े हो गए इसी वाई आई एम सेइंग दिस ये बात मैंने कम से कम नहीं तो कई सौ बार ये कही होगी बिकॉज इट इज नॉट दी रिपीटिशन इट इज द एंजॉयमेंट द जॉय दैट यू डिराइव इन नरेटिंग द स्टोरी ऑफ भगवान कि उनके जो सुनने से जो उनके हृदय के अंदर जो आनंद आ जाता है तो वो दैट इज वॉट इज रिमेन्स परमानेंट इन आर हार्ट तो आकर के ऐसे एक हाथ उन्होंने यहाँ रखा एक यहाँ रख कर बैठ गए and he put his charan on the on the radar that gives us the guidance to maine kaha bk for you there is no more bad weather and uske baad mein bhagwan ki kripa se 40 saal
I flew different aircraft and different weather conditions and all that. मुझे वेदर का भगवान ने उसको मेरे से सेव करा, उनकी महान कृपा है. उसके बाद में when we started landing, approaching the airport, then we the announcement, like you said, announcement हुई तो मैंने मन से कहा कि sorry, this announcement is not for you. You please keep standing there. देखो यहाँ पर कई बार इसको जरा बार बार हमें सोचना पड़ता है कि हम जो कहते हैं, अगर हमें ये विश्वास दृढ़ हो जाए कि वो सुनते हैं, अगर इस पर पूरा विश्वास हो जाए, तब हमारे मुख से कोई अपशब्द निकलेगा नहीं, हमारे मन से कोई दुर्भाव प्रकट होंगे ही नहीं, ना अपशब्द. सोच हमारी शुद्ध हो जाएगी, बोली हमारी शुद्ध हो जाएगी, कर्म हमारी शुद्ध हो जाएंगे. खाली सिर्फ इतना से याद करना, यस ही इज देयर, ही इज लिसनिंग, ही इज वॉचिंग, ही इज ए अनइनवाइटेड गेस्ट इन ए हाउस, है ना, इज ए साइलेंट लिसनर टू एवरी कन्वर्सेशन. तो हर एक के घर के अंदर, हर एक के हृदय के अंदर वो एक साइलेंट बैठे हुए निर्गुण निराकार रूप से हम हर हर चीज को नोट करते हैं. अगर ये ध्यान में रह जाए तो हमारे जो आचरण है, बिहेवियर है, एटीट्यूड है, हमारा जो सब कुछ है, वो सारे के सारा हमारा बुद्धि जो है ना, वो तेजोमय हो जाती है. बुद्धि के अंदर ऐसे कोई विचार आते ही नहीं, आ सकते ही नहीं, अगर इस बात को हम दृढ़ करके रख लें, यस ही इज वॉचिंग, ही इज लिसनिंग. इसलिए भगवान को इस तरह से हमें जानना चाहिए ताकि वो हमारे हृदय से कभी दूर ना हो. तो फिर ऐसे करके लैंड करने लगे. लैंड जब कर गए तो उसके बाद में मैं आज कड़ी शॉर्ट, तो वहाँ लैंड करने के बाद में उन्होंने एक ये बना के दिया, ये कार्ड बना के दिया, एंड देन ही गिव इट टू मी. देन आई सेड स्वामी, बट वी आर फोर पीपल, वन कैबिन क्रू, वन को पायलट एंड टू. उन्हें एक कार से पकड़ के और ऐसे बना करके दो कार्ड दे दिए, एक को, फिर दूसरा उसी एक कार्ड में से दूसरा बना ऐसे दे दिया. इस बात को घर पे जब आए तो हमने सोचा कि उनका संकल्प है, बाबा का, स्वामी का संकल्प है. अपने संकल्प से वो चाहे घड़ी बना दे, चाहे अंगूठी बना दे, चाहे विभूति बना दे, चाहे सब कुछ कर दे, ये मिरेकल्स उनकी बेट है. वो किसी तरह से चाहते हैं कि आप लोग खींचे खींचे उनकी तरफ आकर्षित हों. आकर्षित होने से जब उनकी समीपता मिल जाती है, उनकी क्लोजनेस मिलती है, देन ही गिव्स यू व्हाट ही केम हियर टू गिव यू ऑल, टू गिव अस ऑल, एंड दैट इज प्रेमा आनंदा. एंड द बेस्ट थिंग इज ही हैज कम टू टेल अस दैट आई एम इन यू एज यू, आई एम इन यू एज यू. इसको अपनी, इसको जो जो अज्ञान है कि हम ये शरीर रूप जो है, ये हमें मिला तो है, ये चोला मिला तो है, कॉस्ट्यूम मिला तो है, इस कॉस्ट्यूम को लेकर के हम अपने कर्म वगैरह कर सकते हैं, ड्यूटीज रिस्पॉन्सिबिलिटीज कर सकते हैं. तो वास्तविक रूप हमारा जो है, जो आनंद स्वरूप है, जो हृदय के अंदर है, एज लॉन्ग एज वी आर इन दिस ह्यूमन बॉडी, उसको अनुभव करना एक अत्यंत आवश्यक, बहुत जरूरी चीज है, बहुत जरूरी चीज है. इसलिए भगवान के जो इतने उन्होंने जो 40 साल नियरली 40 ईयर्स जो उन्होंने जो अनुभव दिए, अनंत अनुभव दिए, एक एक अनुभव ने उन्होंने ये बताया, वो सर्वव्यापी हैं, सर्वज्ञ हैं, सब कुछ जानते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, सब कुछ करते हैं. और यहाँ पर एक बात भी याद आई कि जॉन हिस्लप के साथ बात हो रही थी, तो जॉन हिस्लप ने साईं बाबा से कहा, स्वामी दैट मीन्स फ्रॉम द टाइम ऑफ कृष्णा. तो स्वामी ने कहा, टाइम, व्हाट इज टाइम, आई एम टाइम, कृष्णा, आई एम कृष्णा. देखो ही हैज लिंक्ड कृष्णा विद हिमसेल्फ एंड ही इज द टाइम, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर वो ही है. तो ये जो है ना, ही हम लोग भजन गाते हैं ना, साई राम बोले, साई कृष्णा बोले, साई गणेशा बोले, श्री साई बोले, ये साई राम बोले, गॉड इज वन, परमात्मा एक है, एक ओंकार है. कि ये संदेश देने के लिए ना भगवान हमारे को बार बार हमारे कहते हैं, कम एग्जामिन मी, अनुभव करो. हम तो टोरंटो में बैठे थे, तो एक कहीं किसी जगह टॉक थी, तो एक हमको लेने के लिए एक राइड आई. तो एल्डरली लेडी वो अपने एक डॉटर के साथ में आई, आके बैठी, इतना अच्छा स्वभाव उसका, बहुत अच्छा स्वभाव. एंड अब हम लोग देख के बहुत ही है ना खुश हो गए, प्रसन्न हो गए. मैंने कहा, अम्मा
आपने स्वामी के कब दर्शन किए? कहते कैप्टन शर्मा, हमने तो स्वामी के दर्शन ही नहीं किए, दर्शन नहीं किए। ये सुनते ही ना मेरे मन के अंदर एक नया भाव आ गया। देखो भगवान का नाम ले रहे हैं ये सारी डिवोटीज हैं वो, और मिसिसागा साइंस सेंटर के या भक्त वहाँ जाकर के सत्संग करते हैं। इन्होंने स्वामी के दर्शन नहीं किए, लेकिन ये इनके अंदर ऐसा सद्भावना कैसे आई, इनका स्वभाव में परिवर्तन कैसे आया? उनके नाम से आया। स्वामी के नाम लेते ही जिसका आप नाम लोगे, जिसको आप याद करोगे, वो आपके हृदय के अंदर प्रवेश कर जाता है। इस चीज के ऊपर हमें बहुत महत्व देना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। हम किसका सत्संग कर रहे हैं, किसको हम याद कर रहे हैं, जिसका भाव, जिसको हम याद करते हैं उसके भाव हमारे हृदय के अंदर प्रकट होने लगते हैं। इसलिए सत्संग का बहुत महत्व है। जो आज जैसे आप लोग सब बैठे हो, आप लोग बैठ करके मुझे जो अंदर अच्छे अच्छे भाव आ रहे हैं, क्योंकि मैं आपके अंदर, आपके डिफरेंट डिफरेंट आप सब लोग हैं, लेकिन उनके अंदर जो एक चीज़ मुझे समानता से हर एक के अंदर प्रकट दिख रही है, वो है साईं बाबा का स्वरूप, और वो है आनंद स्वरूप, प्रेम स्वरूप, और जो जो हृदय में सबके अंदर नजर आता है। और बस एक छोटी सी बात आखिरी में हमेशा कहा जाता, कहता हूँ मैं, कि एक छह स्वामी बरेंडे में बैठे थे, स्वामी अंदर से आए लड्डू लेके ऐसे, देयर वाज अ बॉय सिटिंग देयर, 6-7 साल का होगा, कहते हे बंगारू यू वांट लड्डू, ही सेज नो स्वामी। यार तो स्वामी वुड लुक एट अस, लुक आई एम गिविंग इन लड्डू, ही डज नॉट वांट लड्डू। तो हम लोग बस हाथ जोड़ते थे स्वामी के सामने ऐसा करके बैठ जाते थे। देन ही सेज यू डोंट वांट लड्डू, ही सेज नो, देन व्हाट डू यू वांट, ही सेज आई वांट स्वामी, ही सेज व्हाई डू यू वांट स्वामी, ही सेज व्हेन स्वामी कम्स लड्डू कम्स। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट, हमें सच में लेसन मिला, भगवान को याद किया तो सारा जगत आ गया, और भगवान जगत जगत आया, और वो जगदीश भी साथ आ गए, जो जो जगदीश जो साथ आ गए वो आनंद स्वरूप परमात्मा प्रेम स्वरूप हमारे हृदय में आ गए। ये उनकी बहुत महान कृपा है। मेरे ख्याल से sometimes we see whether the माया is bigger than the God or the God is bigger than माया। वो माया पति है, माया अधीन है, हम माया के अधीन है, वो माया के पति है, इसे वो माया पति वो है, वो जगदीश है, सब जगत के ईश्वर है, हम उनके अंश हैं, लेकिन अंश होते हुए भी उन्होंने हमें सौभाग्य दिया कि हम उनकी उनका हम भजन कीर्तन वगैरह से वो करते रहे, और उन्हीं का काम, उन्हीं की सेवा करते रहे। सारम सर, वी गोइंग टू शो यू अ सेट ऑफ पिक्चर्स ऑफ यू विद भगवान, एंड इफ यू कुड काइंडली शेयर द स्टोरी बिहाइंड ईच पिक्चर, दैट विल बी वंडरफुल for all of us to share the experience. Thank you. At 6:30 in the evening, bhajans were going on, and Swami came in the wheelchair. I got up and I showed him this picture, this book. I said, Swami, kindly bless this book. So, उन्होंने देखा, इसको खोला, and you know, हम लोग किताब पढ़ने में समय लगाते हैं. Because there are 400 to 500 pages in the book. Swami ko haath ne rakhte hi, he has read the whole book. Kyunki likhte samay bhi wo the. Aaj padhte samay bhi wo hain. There was never a time when he is not there. He read the whole book right then and there. Aur jo 144 page pe unhone dekha, then he was so happy that he told Mr. Chakravarti, you keep the book. You see in the picture, he is keeping the book, and I believe the picture, the book is still there in the administrative block in Prashanti Nilayan. So, उसके अंदर वो आप उस picture में देखिए, always जब स्वामी के हम में उनके अपने माथा बुद्धि उनके चरणों में जब अर्पण कर देते हैं, उसके बाद में मैं always used to kiss his feet. तो उनके चरणों का जो अमृत मेरे को मिला है, जिसके कारण से ही मैं बोल पा रहा हूं, उसका कारण तो वो है, ये बोलने की शक्ति उनके चरणों से ही आती है, इसीलिए उनके चरण ही बहुत पवित्र हैं। मानस भजले गुरु चरणम, तो उनके चरणों में ये सब कुछ, सारा जगत सब कुछ समाया हुआ है, और उनके चरणों में हमने अपने आप को अर्पण करना है, मन बुद्धि
एसेंसेस सारे के सारे उनके चरणों में अर्पण कर दो, इवन देन वी आर फ्री. He has given us a free will also to do, continue to doing our duties and responsibilities of our life. And a side by side, Swami ne kaha, ek wheel se aap apna duty dharam kijiye, worldly duties, aur dusre wheel se aap apna swadhyay kijiye, sadhana kijiye, spiritual progress kijiye. Dono saath saath chalne chahiye. Ek chariot ko seedha chalne ke liye दोनों व्हील की जरूरत होती है. जिस तरह से हमारे को चलने के लिए दो लेग्स की जरूरत होती है, लेफ्ट एंड राइट. लेफ्ट लेग को समझना चाहिए, इससे हम अपनी वर्ल्डली ड्यूटीज वगैरह कर रहे हैं. राइट लेग को समझना चाहिए, इससे हम भगवान की प्रार्थना कर रहे हैं, भजन कीर्तन सेवा करे जा रहे हैं, और जो स्वाध्याय करे जा रहे हैं वो हमारा राइट लेग है. क्यों? लेफ्ट तो कभी ना कभी लेफ्ट हो गए. शरीर नहीं है तो सारी ड्यूटीज वगैरह इस संसार की, इस जगत की जो पूर्ण हो जाएंगी वो तो लेफ्ट करना ही है. लेकिन राइट को जो भी ये कमाया है भगवान की कृपा से, उनकी कृपा से, दर्शन उनकी कृपा से, जो ज्ञान विज्ञान जो उन्होंने दिया, जितना भी दिया है उसका योग क्षेम परमात्मा करते हैं, साईं बाबा करते हैं, वो हमेशा सदैव हमारे साथ चलता है. इसलिए दोनों को साथ साथ नियम अनुसार चलना ही हमारे को भगवान का सबसे बड़ा संदेश ये मेरे को मिला है. हाँ, ब्यूटीफुल वाइट फील्ड. हाँ, इन दिस पिक्चर, इन द वाइट फील्ड, जैसे अभी हमने बात किया था, चर्चा की थी, तो स्वामी ने शेड से बुला के कहा, शर्मा यू स्टैंड हियर एवरी टाइम इन द इवनिंग आई कम. तो हम वहाँ पर अकेले, वहाँ पर वो जो वाइट फील्ड में जो उधर जो स्कूल है, कॉलेज है, उसके पास में पिलर के पास में वहाँ मैं और रजत रमन मैं दोनों लड़कों को लेके वहाँ खड़े हो जाते थे. तो सीधा सा त्रेई से चलते हुए आते थे, आकर के पहले आकर के दर्शन देते थे, तो वहाँ हमको प्रणाम करते थे, उनके चरण स्पर्श करते थे. देन यूज टू गो टू दी शेड, वहाँ जा कर के अम्मा से मिलते थे, हमारी डॉटर राखी वो भी वहाँ थी, तो अम्मा के जाके वहाँ उनको कहते थे, मैं फिर वहाँ जाके उनको दर्शन देते थे. ये उनकी महान इसमें कृपा मेरे को बहुत नज़र आती है इसके अंदर. इसलिए भगवान की बहुत कृपा है. एक छोटी सी बात और एक बार कह दूँ, 1986 में मेरे मन में पायलट था, मन में विचार आया एक रनवे होनी चाहिए यहाँ पर. तो मैंने फाइंड आउट किया कि बैंक पुट्टपर्ती से 4.5 किलोमीटर पहले देयर इज अ स्ट्रेच ऑफ लैंड वेयर ए रनवे कैन बी मेड. तो आई वेंट टू पुट्टपर्ती में गए, स्वामी ने बुलाया, इंटरव्यू रूम में गए. मैंने कहा, स्वामी आई हैव सीन ए वेरी नाइस स्पॉट ऑफ लैंड वेयर वी कैन हैव ए रनवे, प्लीज हैव ए रनवे. तो स्वामी स्टार्टेड स्माइली, कहते शर्मा शर्मा नो रनवे ओनली वन वे. तो मैंने कहा, नहीं स्वामी स्वामी आपके डिवोटीज है, अब हॉस्पिटल खुल गया है और उनके लिए भी चाहिए, और आपके लिए यू गो टू बैंगलोर, फ्रॉम बैंगलोर यू टेक ए फ्लाइट टू बॉम्बे मद्रास हैदराबाद दिल्ली वेर एवर, फ्रॉम हियर यू कैन फ्लाई डायरेक्टली वेर एवर यू वॉन्ट टू गो. कहते अच्छा अच्छा ठीक है, उसको बोलो जोगराव से टू स्टार्ट द रनवे. तब वो रनवे वहाँ बननी शुरू हुई. तो भगवान की ये अनंत कथाएं हैं, और उनको कहते हुए एक एक बात का था, नो रनवे ओनली वन वे. तो मैंने कहा, स्वामी क्यों? कहते देखो अभी भक्त लोग आता, मुश्किल से आता, ट्रेन से चल के आता, धर्मावर में उतरता, वहां से टैक्सी लेता, बैलगाड़ी में आता, पुराने जमाने में कैसे आता, इतना देर लगता आते हुए, मेरी तरफ ध्यान रहता होगा, इज कॉन्स्टेंटली थिंकिंग अबाउट मी. रनवे बन जाएगा तो डिवोटी सवेरे आएगा, दर्शन करके शाम को चला जाएगा, व्हाट हैज ही गेन. तो ये जितना देर भगवान के बातों के अंदर आप अपने आप को देखिए, आज शाम को आपने क्या किया होगा, आई कैन इमेजिन ऑल ऑफ यू, इट मस्ट हैव टेकन यू अ कपल ऑफ आवर्स कि पूरा सेटअप करना, कि ऐसा सेटअप करेंगे, ऐसा ट्यूनिंग करेंगे, ऐसा रिकॉर्डिंग करेंगे, ऐसा माइक सेट करेंगे. मेरे को भी आपने सजेशन दिया कि आप 15 मिनट पहले आना सेट करेंगे. तो दैट टाइम टेकन इन द प्रिपरेशन, आपका हम सबका ध्यान, आपका और हमारा सबका ध्यान कहाँ रहा? स्वामी के, स्वामी की सेवा के अंदर.
तो ये जो है ना, ये जो जो प्री जो होता है, तो उनके ध्यान करने के अंदर जितना प्रयत्न हम लोग करते हैं, कोशिश हम करते हैं, यही हमारी उसमें जुड़ता रहता है, क्रेडिट में जुड़ता रहता है। तो भगवान की जो भी करें, जो भी हम काम करें, सेवा करें, भजन करें, कीर्तन करें, सेवा करें, कुछ भी करें, ये हमारे क्रेडिट के अंदर ये जुड़ता रहता है। ये भगवान की महान कृपा है। This was Bangalore to Bombay, flight 105, Indian Airlines flight, and it was in 1988, and this has a very significant observation. अगर आपको सुनाए, आपको सुन के बहुत अच्छा लगेगा. My wife had a thyroid problem. You know, thyroid, you understand, right? Where the hands start shaking, and you know, all that features change. So we consulted many doctors. So they said, okay, we have to give you a radioactive treatment. I said, no iodine treatment. We will go to Sai Baba. He's everything for us. Ticket banwaya, Delhi se Bombay gaye, Bombay se Bangalore gaye. We remained in the aircraft. Ma also remained in the aircraft. जब जहाज में भगवान चढ़े, स्वामी चढ़े, तो चढ़ने के बाद में वो बड़ा जहाज था एयरबस, वहाँ बैठ गए, और बैठने के बाद में फिर मैंने उनसे परमिशन ली और वहाँ चले गए। यहाँ देखो एक बात और अच्छी है कि जब जहाज में जहाज होते हैं ना, तो आप जरा उसका आनंद लीजिए। जब जहाज में इतना फेस्टिव मूड हो जाता है, लूअर्स के अंदर से जैस्मिन फ्लावर की खुशबू आने लग जाती है, और सारे के सारे डिवोटीज की आंखें जो है ना स्वामी पे लगती हैं कि किस तरह से हम स्वामी के समीप चले जाएं, पास चले जाएं, उनके दर्शन कर लें, उनके चरण स्पर्श कर लें। तो क्राउड क्राउड होने लगा उनकी सीट के पास में। तो देन आई एडवाइस दी, आई टोल्ड दी कैबिन क्रू, मैंने कहा ऐसा करो, इनसे बोलो कि ऐसे परिक्रमा वाला सिस्टम बना लें, इधर से आए, ऐसे जाके दर्शन करके आइल से, इस आइल से आए, उस आइल से चले जाए, सबको दर्शन आराम से मिल जाएंगे। तो पूरी के पूरे सबने दर्शन किए बहुत आराम से। फिर मैं जाके स्वामी का, स्वामी प्लीज ब्लेस द कॉकपिट। तो कहते अच्छा मैं आता। तो कॉकपिट में गए तो यहाँ जरा देखिए, हम लोग क्या करते थे, पायलट की सीट के पीछे ये ना वाइट पेपर रख देते थे, और उसके ऊपर थोड़े से गुलाब के पत्ते रख देते थे। तो थोड़ी देर में स्वामी आए, ऑफकोर्स बेयर फुट, आकर के उन्होंने गुलाब के पंखड़ियों को उठा लिया और उसके ऊपर विराजमान हो गए, राइट बिहाइंड मी हियर। तो हम लोग क्या करते थे, शूज ऑफ, जहाज धीरे कर लेते थे, सो दैट यू कुड स्टे लॉन्गर इन द एयरक्राफ्ट, और धीरे कर लेते थे और ऐसे हाथ जोड़ के बैठ जाते थे। तो थोड़ी देर के बाद में माँ आई, आई आकर के, और बिटवीन टू पायलट सीट गैंगवे होता है ना रास्ता बीच का, वहां जाकर के अपने घुटनों के बल ऐसे करके बैठ गई। तो जैसे स्वामी की तरफ देखने लगी, तो मैंने कहा स्वामी ये जानता जानता जानता, माँ कहता ना इनको थायराइड है, माँ यू डोंट हैव ए थायराइड, यू आर ऑल राइट, ओपन योर माउथ। शी ओपन हर माउथ, ही वेव्ड हिज हैंड लाइक दिस, लॉट्स ऑफ विभूति केम इन हिज हैंड, और आकर के उन्होंने ऐसे किया, विभूति ऐश फ्लू लाइक ए स्ट्रीम ऑफ वॉटर स्ट्रेट इन टू हर माउथ, और तीन बार उन्होंने ऐसा पैट किया। पैट करने के बाद में वी डिडंट रियलाइज व्हाट हैज ही डन, उसने पैट करने के बाद में ही हम वी केम बैक टू दिल्ली। आने के बाद में ऑल ब्लड टेस्ट नॉर्मल, आज कम से कम 30 साल हो गए, नो थायराइड, नो प्रॉब्लम। वो क्या नहीं कर सकते, वो फिजिकल हीलिंग करते हैं। आप मटेरियल चीज मांगो, चलो वो भी दे देते हैं, किसी तरह से आप मेरे पास आओ तो सही। कोई दुख दर्द अपना उनके पास में लेके जाता है तो कहते ठीक है वेलकम करो इसको, अरे उसी बहाने कम से कम मेरे पास तो तुम आ रहे हो। कुंती ने तो दुख ही मांगा था ना, ताकि उसे कांस्टेंट भगवान कृष्ण की याद आती रहे। इस तरह से कोई भी हमारे कोई जिंदगी के अंदर दुख और परेशानी होती है, तो उस वक्त हम लोग भगवान को याद करते हैं। सुख में बेशक ना करें, दुख में हमेशा याद करते रहे। आजकल के दिनों में, आजकल के जमाने के अंदर तो हम भगवान को नित्य याद करते रहते कहते हैं ना वायरस इज एवरीवेयर, यस इट इज एवरीवेयर, सो इज स्वामी, स्वामी इज एवरीवेयर टू।
इसलिए उसको छोड़ करके, दुनियादारी को छोड़ करके, उस परम पिता परमेश्वर को क्यों ना याद करो जो नित्य है, सदा हमारे हृदय के अंदर बसा रहते हैं, उनको क्यों ना याद करो। उनको याद करते ही बस उनका याद किया और बस समझ लीजिए बस आनंद आ गया। ये भगवान की बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद, थैंक यू। ओ गॉड, ओ स्वामी, बहुत कृपा।